बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान के साथ आज कितना बड़ा ब्लंडर हुआ है। पिछले चंद घंटों के दौरान या कल से जो वाक़यात चल रहे हैं उसको लेके पाकिस्तान को अरबों डॉलर का जो नुकसान हुआ है, पाकिस्तान की जो पूरी की पूरा इमेज था उसको दांव के ऊपर लगा दिया। और जब पाकिस्तानी सड़कों के ऊपर अपनी जानें दे रहे थे तो उस वक्त सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव कहां पे थे? और क्या वाकईतन ये पहला मौका है कि जब वजीर आजम इमरान खान जो हैं वो पंजाब के वजीर आला के साथ नाराज या बरहम दिखाई दे रहे हैं? और फिर इस सारी सूरत हाल के दौरान इंटरनेशनल मीडिया पाकिस्तान के बारे में क्या कह रहा है? पाकिस्तान की टूरिज्म इंडस्ट्री को, पाकिस्तान की सयाहत की इंडस्ट्री को कितना बड़ा नुकसान हुआ है, ये तमाम तफसीलात आपको इस वीडियो के अंदर दूंगा। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बरवक्त खबरें मिलती रहें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच रहे। मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि चंद रोज पहले एक ट्वीट सामने आया। उस ट्वीट के अंदर ये कहा गया कि 1 लाख से जायद गाड़ियां मरी, जो पाकिस्तान का सयाहती इलाका है, वहां पे दाखिल हो चुकी हैं। और पाकिस्तान के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ये फरमा रहे थे कि इन गाड़ियों का दाखिल होने का मतलब ये है कि वहां पे लोगों की कसीर तादाद आई है। वहां पे होटल जो हैं, जो रेस्ट हाउसेज हैं, गेस्ट हाउसेज हैं, उनके किराए बहुत ऊपर चले गए हैं। और इतनी बड़ी तादाद के अंदर लोगों का आना इस बात की तरफ इशारा है और इस बात की गवाही है कि पाकिस्तान के अंदर लोगों के अंदर खुशहाली आ गई है और उनकी आमदन के अंदर इजाफा हो गया है। लेकिन ये बातें अपनी जगह पे दुरुस्त होंगी, यानी आप अगर बहुत ज्यादा तादाद में लोग आते हैं तो उसका आप क्रेडिट लेते हैं, लेकिन आपकी थोड़ी सी गलती ने पाकिस्तान को इतना बड़ा नुकसान पाकिस्तान का कर दिया है। एक तो 20 या 21 लोग जो हैं उनकी जान चली गई, वो जान जाना भी एक अपनी जगह पे नुकसान है, जिसमें एक खानदान के साथ 8 अफराद चले गए, पुलिस एहलकार हैं। और सिर्फ उसमें जो मैंने जाती तौर पर केसेस को देखा है, जिनसे मेरी बात हुई है, जो मेरे जानने वाले हैं, उनके मुताबिक वो स्टिल वहां पे स्टक हैं और गवर्नमेंट नाम की कोई चीज नजर नहीं आ रही। या पाकिस्तान की मेहनत किस तरीके से जाया की गई है, या पाकिस्तान को अरबों डॉलर का नुकसान पहुंचाया गया है। टूरिज्म इंडस्ट्री जिसके अंदर अगर बात करें, मैं आपको टर्की की मिसाल देना चाहता हूं, मैं आपको श्रीलंका की मिसाल देना चाहता हूं, मालदीव की मिसाल देना चाहता हूं, इवन नेपाल की मिसाल देना चाहता हूं। ये वो ममालिक हैं जो टूरिज्म से लाखों करोड़ों डॉलर्स कमाते हैं और उसकी बुनियाद के ऊपर उनके मुल्क की इकोनॉमीज चलती हैं। पाकिस्तान के अंदर भी हमने देखा कि जो 2019-20 के अंदर तकरीबन 9 से 10 अरब डॉलर जो हमारी जीडीपी के अंदर हैं वो सिर्फ और सिर्फ टूरिज्म के अंदर ऐड हुए। फिर पाकिस्तान के अंदर एक और गवर्नमेंट ने तो जो किया सो किया, पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी बहुत बड़ा एक फैक्टर था जिसकी वजह से हमारे यहाँ टूरिज्म उस तरह से ग्रो नहीं कर सकी जिस तरह करनी चाहिए थी। पाकिस्तान के जो इदारे हैं, पाकिस्तान की जो फौज है, उन्होंने बहुत काम किया, उन्होंने एक अच्छा परसेप्शन पाकिस्तान का बिल्ड किया, सॉफ्ट इमेज, पॉजिटिव इमेज क्रिएट किया। लेकिन आपके एक छोटे से ब्लंडर ने, मैं आपके सामने अल जजीरा की रिपोर्ट रखना चाहता हूं, मैं आपके सामने बीबीसी की रखना चाहता हूं, अमेरिकन मीडिया, जो ब्रिटिश मीडिया है, वो सब लिख रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो सयाह हैं वो मरी के इलाके में फंसे और उनके फंस जाने की वजह से कई लोगों की जान चली गई है। अब आप कहेंगे कि बर्फबारी इतनी हो जाना, इतना स्टक हो जाना, ये तो एक कुदरती मसला है या कुदरत की तरफ से आता है, ये बातें दुरुस्त हैं। लेकिन क्या आपकी गवर्नमेंट ने कैलकुलेशन पहले की कि कितने लोग एक्सपेक्टेड है मरी आने में? जब लोग फंस गए, लोगों की जान जाना शुरू हो गई, आपने उस वक्त लोगों की गाड़ियों को दाखिला बंद किया। आपके पास पहले से कोई कैलकुलेशन नहीं थी। और फिर सबसे ज्यादा यह है कि आपकी मॉनिटरिंग कहां पे थी? प्राइम मिनिस्टर का ट्वीट आता है जिसमें इमरान खान ये कह रहे हैं कि मरी की इंतजामिया तैयार नहीं थी। अब अगर आप ये टीवी के ऊपर हर वक्त तकरीरें करते हैं, आप लोगों को कहते हैं कि पाकिस्तान आए, पाकिस्तान के अंदर टूरिज्म के हवाले से हम मरी के अंदर होटल्स बना रहे हैं, हम नथिया गली के अंदर बना रहे हैं, देखिए हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत इंप्रूव हो गया है। आप बाहर से बुलाते हैं ब्लॉगर्स को, आप बुलाते हैं टूरिस्ट को और उनके जरिए एक इमेज क्रिएट करने की कोशिश करते हैं। लेकिन जब ये सारी की सारी चीज आई है, आज वही मीडिया दिखा रहा है कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो है उसने रिस्पॉन्स उस तरह से नहीं किया। और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर मान रहे हैं कि मरी की एडमिनिस्ट्रेशन इस सारी सूरत हाल के लिए तैयार नहीं थी। तो इसका मतलब यह है कि अगर
फिर आप ये कह रहे थे कि 1 लाख गाड़ियां जो हैं वो इस वक्त मरी के अंदर दाखिल हो गई हैं और ये आपकी गवर्नमेंट का बहुत बड़ा क्रेडिट है, जिसको आप ये कहना चाह रहे थे कि ये झूठा प्रोपेगेंडा है महंगाई का, देखिए खुशहाली। तो अब आप मानिए कि इन लोगों की अमवात आपके जिम्मे हैं और आपकी गफलत की वजह से, आपकी नाकामी की वजह से। मैं उसकी मिसाल देना चाहता हूं कि मसलन पाकिस्तान ने पिछले अरसे में कितना काम किया है। अभी पिछले महीने प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो गए गिलगित बल्तिस्तान, जब स्कर्दू को इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा दिया तो प्राइम मिनिस्टर फरमा रहे थे सिर्फ गिलगित बल्तिस्तान की टूरिज्म इंडस्ट्री को इंप्रूव करके उनका ये एयरपोर्ट बना दिया है, ये रोड बना रहे हैं, 30 से 40 अरब डॉलर पाकिस्तान कमा सकता है। सिर्फ ईद के मौके के ऊपर खैबर पख्तूनख्वा में 4 अरब रुपए कमाए गए सयाहत से। मारूफ जो कारोबारी मैगजीन फोर्ब्स है तो उसने 2020 के अंदर, जो पिछला साल था, पाकिस्तान को टूरिज्म के हवाले से 10 बेहतरीन ममालिक के अंदर जो है वो शुमार किया। अब जब ये सारी बातें अपनी जगह पे हैं, आपकी एडमिनिस्ट्रेशन को ये अंदाजा ही नहीं था, जब स्कूल्स बंद हैं, सर्दियों की छुट्टियां हैं, तो क्या लोग अपनी फैमिलीज के साथ वहां पे नहीं जाएंगे? क्या वेदर फॉरकास्ट आपके पास नहीं था? क्या आपको अंदाजा इन सब चीजों का नहीं था? फिर सबसे बड़ी बात यह है, ये मान लिया कि ये सब एक कुदरत की तरफ से बर्फबारी है और ये भी बात दुरुस्त है कि बर्फबारी रिकॉर्ड हुई है, जो टेम्परेचर है इस हद तक गिरा है जो अभी माइनस में जा सकता है। लेकिन बुनियादी सवाल ये है कि अभी हमें बहुत सारे जो एक्सपर्ट्स हैं वो ये बता रहे हैं कि अगर आपकी गाड़ी बर्फ में दब जाए तो ये हमें अब मालूम हुआ है कि साइलेंसर के ऊपर जो है वो बर्फ ना जमने दें, या कम से कम अपना शीशा जो है उसको नीचे रखें, क्योंकि कार्बन मोनोक्साइड जो है, जिसके मुतालिक अब आपकी नेशनल हाईवेज ये बता रही हैं कि उसकी वजह से ना तो उसकी बू आती है, ना आपको महसूस होता है कि आपकी गाड़ी के अंदर गैस जमा हो गई है और आपकी जान चली जाती है। तो क्या आपने ये अवेयरनेस दी? क्या आपने मीडिया के ऊपर ये चलाया? क्या आपने वहां पे लोगों को गाइड किया? बिल्कुल भी नहीं। जब ये सारे का सारा वाकया हुआ उस वक्त पंजाब के चीफ मिनिस्टर कहां पे थे? वो लाहौर के अंदर मॉल रोड के ऊपर बैठ के बल्दियाती इंतखाबात की तैयारी कर रहे थे। और ये कल से बात है, ये सोशल मीडिया के ऊपर वीडियोस ना आती, इसको मीडिया ना उठाता तो तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट तो सत्तू पी के सो रही थी। अब ये बताएं कि इसका जिम्मेदार कौन है? जिम्मेदार उन जानों का कौन है जो सरमायाकारी आनी थी? जाहिर बात है जो टूरिस्ट बाहर बैठ के ये देख रहा है कि वहां शहरी फंस जाते हैं, लोगों से निकले नहीं जाता, इतने घंटे आप बर्फबारी में रहते हैं, तो फिर जनाब वो कैसे पाकिस्तान आएगा? एट द एंड अब आपको फौज को आज बुलाना पड़ा है, आज आपने फौज को बुलाया है और वो चीजों को कर रहे हैं। अगर ये काम कल कर लेते तो कम से कम इनमें से कुछ जाने तो बच जाती। लेकिन जाहिरी बात है आप टीवी टॉक शोज के हवाले से, बयानात के हवाले से तो बहुत कुछ करते हैं, लेकिन ऑन ग्राउंड काम करते हुए शायद आपकी जान जाती है, या आप सिर्फ और सिर्फ उस परसेप्शन के साथ रहना चाहते हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने साथ तो जुल्म किया ही किया है, लेकिन इस मुल्क के साथ ये बहुत बड़ा इन्होंने जुल्म किया है कि पिछले चंद सालों की जो मेहनत है, आपके इस ब्लंडर ने, आपकी इस बैड गवर्नेंस ने पाकिस्तान का वो इमेज, पाकिस्तान की सरमायाकारी सब कुछ दांव पे लगा दिया है, जो शायद अभी से ज्यादा साल हमें लगे उसको वापस लाने के हवाले से, जो बड़ा अफसोसनाक है। मुझे आप फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम के ऊपर फॉलो कर सकते हैं, मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। आपकी इस बातों का बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज।